तू ऐसे नहीं मारेगी ना, उस दवाल नारायण लगी है, अय्याशी करेगी। रुक, आज तो मैं तेरा मार मार के भूत उतार दूंगा। तभी पीछे से पुलिस वाला आ जाता है और फिर पुलिस वाला उसके पति को एक झापड़ मारता है और बोलता है, क्यों मार रहे हो? इसे तो उसका पति कहता है, तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे मारने की? और बोलता है, तू बिन पूछे मेरे घर में कैसे घुस गया? तभी पुलिस वाला बोलता है, मुझे तेरे पड़ोसी ने कंप्लेंट की थी इसलिए मैं आया हूं। तब उसका पति बोलता है, तू हमारे पर्सनल मैटर में होता कौन है बोलने वाला? तब पुलिस वाला बोलता है, मैं दिल्ली पुलिस से हूं और मेरा काम है तुम जैसे अपराधियों को पकड़ना। तब वह लड़का बोलता है, तू सरकार का नौकर है ना, तो जाकर अपना काम कर। तब पुलिस वाला उसे थाने लेकर चले जाता है और यह लड़की रोती रहती है और फिर पुलिस वाला आता है और उस लड़की पर गंदी नजर डालने लगता है। बोलता है, अब तो इसके पति को भी जेल में डाल दिया, अब इसके साथ मजे करूंगा। और पुलिस वाला उसके बाजू में बैठ जाता है और उसे गंदे तरीके से टच करके बोलता है, आप क्यों रो रहे हो? अब तो आपके पति को भी मैंने जेल पर डाल दिया है।